बोलिए दुई बोलिए वो करे पड़ा हाँ शेर दो मिस्त्री गलत न बनाओ नहीं मैं गलत बनाए दी ला बिलेट ला बहुत ठंडी आ पड़ गई कसम से देख भाई बैठा मैं बता रहा ठोस बतिए बची रे गुरु देर दिन पूरी अगर फिर से डाय पाता हूँ बती जाओ ये चल जाई और नहीं काट अब कर जी अपने क्या पता नहीं कौन सा वो लगा दी नहीं कटा नहीं कर याद अपने आप चल जाए वो काट बिकरे तो न लागे फिर तो अच्छा ये के मान ले जब ट्यूब की छोड़ देत हुई तो वे मैं ट्यूब को डाल चला सकत हो